हेलो नमस्कार दोस्तों। आज हम आपको स्टार्टर के बारे में बताएंगे। जैसा कि स्टार्टर में इसमें हमारा प्रॉब्लम आ रहा है। अब देखते हैं क्या प्रॉब्लम आ रहा है। हम स्टार्ट किए, इसमें आवाज़ आ रहा है। देखो, गौर से सुना हो तो चिर का आवाज़ आ रहा है। इसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगी ज़रूर। इसको बंद कर दिया है। हम खोल के देखते हैं अभी। ये यहाँ से सब ठीक लग रहा है। हमने देखा कि हमें सामने से दिख रहा है कि हमारा कैपेसिटर जल गया है। शायद इसमें यही प्रॉब्लम होगी। अभी हम इसको चेक करके देखते हैं। पहले हम इसकी सबसे पहले पावर काटेंगे, फिर इसको चेंज करेंगे। दोस्तों, हम आपको बताते हैं, जैसे कि कैपेसिटर जला है तो इसके 3 से 4 कारण हो सकते हैं। पहला कारण ये हो सकता है कि ये मोटर ज़्यादा देर तक चलाई हो, हमने चला के भूल गए हो, तो हीटिंग के कारण जल सकता है। या फिर इसमें ओवर वोल्टेज आ गया हो, या फिर इसमें कम वोल्टेज पे चला दी हो हमें इसको। इसके 2 से 3 कारण हो सकते हैं। तो हम इसको सारी चीज़ें चेक करें।